ये लड़का इस पेड़ को घिस रहा होता है तो उसमें से घिसते वक्त पैसा निकल रहा होता है। तभी लड़के की नजर उस पर पड़ती है तो ये कहता है, अरे ये पैसे कहाँ से आ रहा है। फिर ये दोबारा से पेड़ को घिसता है तो उसमें से सच में पैसे निकल रहे होते हैं। ऐसा देखकर ये अपने छोटे भाई को चिल्लाते हुए बुलाता है। तब भाई आता है और इतने पैसे देखकर चौंक जाता है। फिर कहता है, अरे तूने इतने सारे पैसे कहाँ से लाया। तब लड़का कहता है, मैंने कहीं से लाया नहीं, इस पेड़ ने दिया है। लेकिन इस छोटे भाई को विश्वास नहीं होता और कहता है, ऐसा है तो तुम मेरे सामने पैसा निकाल कर दिखाओ। फिर ये लड़का उस पेड़ को घिसकर उसमें से पैसे निकाल कर इसे दिखाता है और उस जादुई पेड़ को कोई देख ना ले इसलिए उसे घास से छुपा देते हैं। फिर वहां से आ जाते हैं। तभी ये भिखारी आकर उनसे पैसे मांगता है। फिर उन्हें देखकर कहता है, अरे मैं कैसे लोगों से पैसे मांग रहा हूँ, ये तो खुद भिखारी है। तब लड़का गुस्से से अपने सारे पैसे उस भिखारी को दे देता है। भिखारी खुश होकर वहां से चला जाता है। तब इसका भाई कहता है, तूने तो सारे पैसे उसे दे दिया, अब हम दोनों क्या करेंगे। तो ये कहता है, पेड़ को छिलकर उसमें से निकालेंगे। लेकिन अब आगे इन दोनों भाइयों के साथ जो हुआ उसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में 5 बार आई लव मॉम जरूर लिखना। वो लड़का पेड़ को दोबारा घिसता है तो ये जादुई पेड़ उस लालची लड़के को निगल